बस यार ये बाइक सेल करते हैं हर मंथ इस पे आधी से ज़्यादा सर। तो यार आप इसको सेल तो नहीं करो ना, ये आपके बाबा की आखिरी निशानी है। आप यार वो बात तो ठीक है आखिरी निशानी है, लेकिन आधी ज़्यादा सैलरी मेरी लग जाती है। हालात तो देखो यार, मैं नया बाइक लूँगा यार, चलो रोज़ रोज़ खर्चों से जान तो छूटेगी। क्या करना है यार, बेच कर इतनी महंगाई है यार, इसी से मतलब अपना टाइम पास करो। आपने चूड़ी बेची है। चलो यार अगर तुम कहते हो तो फिर वो ऐड खत्म कर दूँ। हाँ वो ऐड खत्म करें। चलो की यार अब्दुलरहमान वाना तू इस कबाड़ ਨੂੰ ਵੇਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ? ਜਦੋਂ ਵੇਖ ਲਓ ਹਫਤੇ 'ਚ ਤੂੰ 3 ਵਾਰੀ ਇਹ ਕੋ ਮਕੈਨਿਕ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿੰਨਾ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਹੈ ਕਬਾੜ ਜੀ ਨਾ। यार इन्हों कबाड़ ना आख यार, ठीक है। ये मेरे दादे ने मेरे प्यो ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ मोटरसाइकिल, मेरे प्यो ने ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ है, तो मैं कोई अपनी औलाद ਨੂੰ देना। ਇਹ ਕਬਾੜ ਦੇਣਾ ਹੀ ਯਾਰ ਨਾ ਕਬਾੜ ਨਾ ਨਾ ਇਹਦੀ ਲਾਈਟ ਚੱਲਦੀ ਏ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਟਾਇਰ ਇਹ ਤੂੰ 3 ਵਾਰੀ ਖਲਵਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਨਾ, ਕੋਈ ਵੇਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ? नहीं यार ये मैं क्या अपनी औलाद ਨੂੰ ਦੇਣਾ, मैं संभाल के रखे है। साडा जल्दी पुश्ती मोटरसाइकिल है ਇਹ ਕਬਾੜ ਜੀ ਤੂੰ ਵੇਚ कोई ऐਵੇਂ ना करे यार, खुआना है यार, ठीक है। कम कर अपना, ये मैं आगे अपनी औलाद ਨੂੰ ਦੇਣਾ है, इसलिए मैं साम के ਕਬਾੜ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਨਾ ਕਬਾੜ ਦੇਣਾ ਹੈ। हाँ